अंद्रेती फैमिली। स्लाइम है ये स्लाइम है? हाँ, आपको कैसे पता? ये घूम रहा है, बहुत प्यारा लगा मुझे डायनासोर, ये अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसको हम लोग मिक्स करके कुछ अलग कलर बनाते हैं। चलो निकल जा, निकल जा। कितना बड़ा स्लाइम है। क्या कर रहे हो आप? अच्छा लग रहा है? ये अद्रित, पता है पता नहीं मुझे ये क्या मैं लेके आई हूँ, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है। ये आप मुझे बता सकते हो? मुझे लगा ये जेली है, कुछ खाने वाला है क्या? ये देखो। मम्मा, आपको नहीं पता है ये स्लाइम है। क्या स्लाइम है ये स्लाइम है? हाँ, आपको कैसे पता? चलो मैं आपको दिखाता हूँ स्लाइम से हम लोग क्या कर सकते हैं। सीरियसली? हाँ, ओके। हम लोग बट मुझे लगा था ना, मैं गई थी एक शॉप पे, मुझे लगा कुछ तो ये खाने वाला है, तो फिर मैं ले ली। मुझे तो पता ही नहीं था कि ये स्लाइम है। इसको स्लाइम बोलते हैं? हाँ, इसको स्लाइम बोलते हैं। अच्छा, और इसे क्या करेंगे? इससे हम लोग कुछ ना बना सकते हैं। पता है, हमारे पास रेनबो वाला स्लाइम होगा तो हम लोग रेनबो बना सकते हैं। अगर हमारे पास क्रीम वाला स्लाइम होगा तो हम लोग इसको ऑरेंज मिक्स करके अलग अलग कलर बना सकते हैं। ऐसा हम लोग कर सकते हैं। आपको नहीं पता था? नहीं, मुझे नहीं पता था। थैंक यू अद्रित। आप मुझे बना के दिखाओगे प्लीज? हाँ हाँ मम्मा, मैं दिखा दूंगा। ओके, सो हम लोग स्टार्ट करें? हाँ चलो। ओके, आप ओपन करोगे बॉक्स को? हाँ, मैं ओपन करना चाहता हूँ। फर्स्ट मैं डायनासोर को करूँगा। इसमें डायनासोर भी है? हाँ, ले, ये तो मुझे पता ही नहीं था। ओके। तो मायनी ब्लॉग आज क्या आपको पता है, मेरी मम्मी मेरे लिए स्लाइम लाई थी। उनको पता भी नहीं था कि स्लाइम सब कुछ बना सकता है। अगर स्लाइम का रेनबो होगा तो उसमें रेनबो बना सकते हैं। अगर स्लाइम अगर ग्रीन और ऑरेंज को मिक्स करेंगे तो अलग कलर बन जाएगा। पता ही नहीं था मम्मा को। मुझे नहीं पता था। अच्छा, आपने ओपन कर दिया? हाँ, मैंने कर भी दिया। ओके। इसमें डायनासोर है, डायनासोर इसके अंदर तो डायनासोर भी है। डायनासोर से गिरने में बहुत मजा आएगा। चलो पहले हम लोग इसको बाहर निकालते हैं। ओके, कैसे निकालोगे? पूरा बाहर लेना है? पूरा। ओके, चलो आज मैं भी देखती हूँ अद्रित ये कैसे बना रहा है। और डायनासोर को ले ले, थोड़ा नुकीला है। जो इसका ऊपर वाला है ना, ये थोड़ा नुकीला है बहुत ज्यादा। मैं हेल्प करूँ? आपको हेल्प चाहिए? थैंक यू मम्मा। वेलकम बाबू। आपने तो निकाल लिया अद्रित। हाँ, देखो मैंने इसको निकाल लिया है स्लाइम को। देखो इसका डायनासोर कितना अच्छा लग रहा आप है। बहुत दिनों से यही बोल रहे थे क्या अद्रित कि मम्मा मुझे स्लाइम चाहिए? हाँ, बट मुझे तो मालूम ही नहीं था कि ये स्लाइम है। मैं तो बाय मिस्टेक लेकर आई, मुझे लगा कुछ जेली है। ओके, हमें फॉरन तो नहीं बताया ना मम्मा। गाइस, ये स्लाइम है ना, मैं इसे कुछ बनाना चाहता हूँ। देखो, क्या बनाओगे? एक तो बाद में आपको दिखाऊंगा, ठीक है? क्या बताना कुछ क्यों? मामा, ये हाँ? देखो मैंने कितने सारे स्टोन बनाए हैं। स्टोन्स। अरे, इससे स्टोन भी बनते हैं? हाँ देखो, एक बड़ा स्टोन है। अच्छा, ओके, आप काउंट करिए कितने सारे स्टोन आपने बनाए हैं। ये तो मुझे पता है, 1 2 3। ओह, करेक्ट। और डायनासोर का क्या करोगे? डायनासोर का इसको मैं ना पहले इसका मैं वीडियो शूटिंग करूंगा, फिर इसको गाइस मैं ना इसी से गाइस आपको पता है मैं डायनासोर से क्या करने वाला हूँ, खेल करके बाद में फिर इसी के अंदर मैं रख दूंगा।
क्योंकि ऐसे भी ये घूम रहा है, बहुत प्यारा लगा मुझे डायनासोर, ये अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसको फिर इसी में डालूंगा। अभी इसको इसमें डाल करके बंद कर देते हैं। तो डायनासोर उसमें स्लाइम में रहता है? हाँ। ओके। मेरे पास एक और है, ये भी स्लाइम ही है क्या? हाँ, ये भी स्लाइम है। ओह इसको मैं नो। खोल करके देखो, नहीं खोल रहा है। अब से नहीं ओपन होगा? नहीं। मैं हेल्प करूं? हाँ। गाइस, आपको एक चीज मैं दिखाऊं, ये देखो इधर, ये देखो, ये तोता है ना। बाप रे मम्मा, इसके बॉक्स को तो अनरैप करना बहुत मुश्किल था। अनरैप और ओपन करना बेटा। ओपन। हाँ, ओपन। मम्मा थैंक यू, आपने इसको करने में हेल्प कर दिया। वेलकम आद्री। अब इसको- अभी आप क्या करोगे? इतने बड़े स्लाइम मैंने लेकर आ गई। इसको हम लोग मिक्स करके कुछ अलग कलर बनाते हैं। चलो निकल जाओ, निकल जाओ। कितना बड़ा स्लाइम है। क्या कर रहे हो आप? अच्छा लग रहा है? बहुत अच्छा। हाँ। इसका हम लोग ना इसका छोटे छोटे स्टोन बना करके मिक्स कर देंगे तो कुछ अलग स्टोन बन जाएगा। फिर अलग उसका- कलर बन जाएगा? हाँ। अच्छा, आप बना सकते हो? हाँ, मैं बना सकता हूँ। अच्छा ओके, थोड़ा सा ट्राई करो, आप बनाओ, मुझे दिखाओ। उसके छोटे छोटे करके स्टोन रख देंगे। ये रहा, और ग्रीन वाला है और एक ऑरेंज वाला है। ये दोनों एक साथ मिक्स हो सकता है? गाइस, ये ना ग्रीन, ये ऑरेंज का साइड है, ये ग्रीन का साइड है। पहले हम लोग ऑरेंज वाले को पूरा कंप्लीट कर लेते, फिर उसके बाद ग्रीन को। ऐसे भी है तो बहुत बताइए। अब कैसे मिक्स करोगे? इसको मैं दोनों को ऐसे मिला दूंगा। इसको पहले बड़ा करना होगा ना। थोड़ा सा इसको मैं निकाल देता हूँ और उसको मिक्स करना है। ओके, करिए मिक्स। ओह, ऐसे मिक्स होता है? अब इन दोनों को कर दे। कर दो। वाह, अब कौन सा कलर बनेगा इससे? देखेंगे बाकी। साइड में भी इतना बड़ा ग्रीन, थोड़ा सा और छोटा कलर का ऑरेंज है, कुछ और ही बन जाएगा। साइड में भी ग्रीन ही बनेगा, पता नहीं कौन सा कलर बनेगा। गाइस देखो, मैंने इसको अपने हैंड में हैंग करा है ना, ये ना वो हो जाएगा, नीचे होते होते वो हो जाएगा। ये बहुत अरे ये तो लग रहा है कि आप हैंग करोगे खुद पे खुद, ये पूरा नीचे आ रहा है ड्रेस। हाँ, सच्ची बात बोल रहा हूँ। छूट रही, ये पतला हो गया। ये कैसे यादृत? स्लाइम से ऐसे बन सकता है? हाँ, ये देखो, ऐसा स्माइली फेस भी बन सकता है। हाँ, स्माइली फेस, ये स्माइली फेस है। आपको पता है एक और चीज? कौन सी चीज? आपके टी शर्ट और आपका स्लाइम दोनों मैच हो रहा है। Yes. यादृत पता नहीं क्या बना रहा है, इससे बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे पता ही नहीं था ये स्लाइम है। मैं इतने सारे लेकर आ गई हूँ और इसको तो बहुत मस्ती हो गई, मिल गई। ये देखो गाइस, मैंने स्माइली फेस बना दिया और स्नेक, और उसके स्नेक का बच्चा बना रहे हैं। इसे बिल्कुल लग रहा है कि आपने स्नैक बनाया है। स्नेक चाह, और इस ये बिल्कुल फील हो रहा है ना जैसे जेली है। हाँ, लग रहा है कि यमी यमी है, मत खा नहीं सकता है, केमिकल से बनता भी है। तो आप बच्चों को क्या बोलोगे? इसको इसके साथ प्ले करने के बाद क्या करना चाहिए? इसको हमेशा रख देना चाहिए। उसके अरे बाद मम्मा, आप ना ये देखो कहाँ से। मम्मा, हाँ, अगर आप गाइस, जब आप लोग स्लाइम अपने घर में लाते हो तो आपको ना
प्ले करके हैंड वॉश अच्छे से करना चाहिए। अगर आप अच्छे से हैंड वॉश नहीं करोगे अगर आप लोग स्लाइम्स को ला करके घर में खेलते हो ना, तो आपको ना उस टाइम पर वो अच्छे से हैंड वॉश करना चाहिए। नहीं तो बच्चे कुछ खाना खाएंगे, उनके स्टोमक में जा करके फिर उनको इन्फेक्शन हो जाएगा। फिक्शन या इन्फेक्शन? मम्मा अब मुझे हाँ वही मम्मा, इन्फेक्शन। तो गाइस इसलिए इन्फेक्शन हो जाएगा। फिक्शन या इन्फेक्शन? अरे इन्फेक्शन ही वही बोल रहा हूँ। जर्म्स आ जाएंगे जब रात हो जाएगी ना, रात को सोओगे तो जर्म्स आ जाएंगे और वो आपको आकर के काटने लगेंगे रात को। फिर आपके टीथ खराब हो जाएंगे और आपके स्टमक में जो भी फ्रूट्स है ना जो आपने खाया वो स्पॉइल हो जाएंगे। फिर आपको उसके बाद बहुत दर्द देगा। फिर आपको जा कर के हॉस्पिटल में जाना होगा और वहाँ पर जा कर के आपको चेकअप करवाओगे, बहुत दर्द देगा। इसलिए आपको अच्छे से हैंडल करना चाहिए। ओके अद्रित, अब इसको हम लोग थैंक यू गाइस। आप मेरे वीडियो को शेयर करना, सब्सक्राइब करना और